नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से कार पॉइंट हिंदी चैनल के एक और नई वीडियो में। मेरा नाम है गिरीश। दोस्तों, आज की वीडियो में आपको बताने जा रहा हूं जो हमारी कार का रिवर्स गियर होता है। जब हम इसको दोस्तों एंगेज करते हैं, जब हम अपनी कार में रिवर्स गियर डालते हैं तो ये थोड़ा टाइट लगता है, साथ साथ दोस्तों ये थोड़ी आवाज़ भी करता है। तो ये क्यों होता है दोस्तों? और जब हम अपनी गाड़ी को रिवर्स करने लग जाते हैं गियर डालने के बाद, तो तब भी एक साउंड, अजीब सा साउंड आता है रिवर्स करते समय। अगर हम स्पीड में अपनी गाड़ी को रिवर्स करेंगे तो आपने महसूस किया होगा कि एक अजीब सा साउंड हमारी गाड़ी में से आता है, जबकि फॉरवर्ड गियर डालते समय या फॉरवर्ड गियर में अपनी गाड़ी को आगे बढ़ाते समय कोई आवाज़ नहीं आती। तो ये क्यों होता है, इसके बारे में दोस्तों आज की वीडियो में बताने वाला हूँ। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैं बता दूं आपको, जो हमारी गाड़ी के फॉरवर्ड गियर होते हैं वो सिंक्रोमेस बेस होते हैं, ठीक है। तो सिंक्रोमेस बेस होते हैं और जो रिवर्स गियर होता है हमारी गाड़ी का वो स्लाइडिंग मैस होता है। तो ये तो दोस्तों मैंने आपको बता दिया कि जो फॉरवर्ड गियर है वो सिंक्रोमेस है और जो रिवर्स गियर है वो स्लाइडिंग मैस है। लेकिन जो आम व्यक्ति है उसको इस बारे में कुछ भी जानकारी नहीं होती कि जो स्लाइडिंग मैस और गियर जो होता है वो किस तरह का होता है और जो सिंक्रोमेस होता है वो किस तरह का होता है। तो आज मैं आपको बिल्कुल डिटेल में एक डायग्राम के थ्रू बताने वाला हूं कि जो हमारी गाड़ी के फॉरवर्ड गियर है वो किस तरह के दिखते हैं और जो रिवर्स गियर है वो किस तरह के दिखते हैं। आपको पता होगा कि गियर होते हैं एक तरह की गरारियां होती हैं जिनमें बहुत सारे टीथ होते हैं। तो ये जो डायग्राम है दोस्तों, इसमें मैं आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ कि जो आप देख रहे हैं जो गरारियां हैं, कुछ उसमें जो कट दिए हैं, यानी कि जो दांते दिए गए हैं, इसमें जो टीथ दिए गए हैं वो तिरछे कटे हुए दिखाई दे रहे होंगे आपको। तो ये जो तिरछे कटे हुए जो टीथ जो गरारियों में दिए गए हैं, ये जो है ये सिंक्रोमेस गियर बॉक्स कहलाता है, ठीक है। और जो आप ये प्लेन कटे हुए जो टीथ देख रहे हैं, ये जो है रिवर्स गियर है, जिसको हम स्लाइडिंग मैस बोलते हैं, ठीक है। और ये जो दोस्तों आप गरारी देख रहे हैं ये रिवर्स गियर की गरारी है। मतलब कि इसमें जो टीथ देख रहे होंगे आप, तो वो एकदम से सीधे सीधे कटे हुए हैं और आपस में फंसे हुए हैं। तो ये रिवर्स गियर में यूज किया जाता है। और जब हम अपनी गाड़ी में रिवर्स गियर डालते हैं तो इसी वजह से जो गियर है वो टाइट लगता है। और जो सिंक्रोमेस गियर होता है, जो सिंक्रोमेस गियर की जो गरारी होती हैं उसमें क्या होता है दोस्तों, जो टीथ हैं वो साइड से कटे हुए तिरछे कटे होते हैं, तो वो आसानी से फंस जाते हैं और वो आवाज़ भी नहीं करते। तो यही एक बड़ा रीज़न है कि जो रिवर्स गियर होता है वो टाइट भी लगता है और गाड़ी को रिवर्स करते समय हमें आवाज़ भी महसूस होती है। तो अब आपको दोस्तों अच्छे से समझ में आ गया होगा कि क्या कारण है कि जो रिवर्स गियर है वो टाइट लगता है और आवाज़ भी करता है। उम्मीद दोस्तों आपको समझ में आ गया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।